ध्यान से देखिए, ये वाइट कलर के फ्लावर, इसे वासा, वासका या तो अर्डूसी बोली जाती है। पित्तज और क्षतज कास का ये सर्वोत्तम उपाय है। यह औषधि बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। रोड साइड पे, पार्क पे आसानी से मिल जाती है। अभी फ्लावरिंग सीजन है तो आसानी से आप इसे पहचान सकते हैं। इसके कुछ पत्ते हमने लिए हैं जिसे धो के साफ करेंगे। यूँ तो खांसी में इसके पत्ते का जूस दिया जाता है, पर कड़वा इतना होता है कि इसे लेना थोड़ा मुश्किल ही होता है। ऐसे में वासा आंवले या तो अर्डूसी का चाटन, जिसे बार बार हल्की हल्की मात्रा में चाटते रहने से खांसी में बड़ा ही फायदा मिलता है। इसके पत्ते कुछ रुक्ष होते हैं, ज़्यादा जूस नहीं निकलता है। ऐसे में इसे जूस निकालने का ये सर्वोत्तम तरीका है कि हम इसे करीबन 4 से 5 मिनट के लिए स्टीम कर लेते हैं। ऐसे स्टीम करने से ये पत्ते बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं और इसका जूस आसानी से निकल जाता है। यूँ तो वासा आंवले शास्त्रीय पद्धति से बनाया जाता है, पर जनरल पब्लिक के लिए ये थोड़ा मुश्किल है। तो आपके लिए मैं थोड़ा सा सिंपल तरीके से बताती हूँ। आप आसानी से बना सकते हैं। अपने बच्चों के लिए और खुद के लिए इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। हम इसे मिक्सी में पीस के कपड़े में लेके दबा के जूस निकाल लेंगे। कफ और पित्त को शांत करता है। खांसी की वजह से आपका गला छील गया है, बार बार खांसी आती है, रुकने का नाम ही नहीं ले रही, ऐसे में ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। जितना जूस है करीबन उतनी ही आपको मिश्री लेनी है। हमने यहाँ पे कुछ ब्लैक पेपर और ये है लॉन्ग पेपर। अगर तो आपके पास ये लॉन्ग पेपर नहीं है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। सीतोपलादी आपके पास है तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आगे हम बताएंगे कि आपको क्या करना है। जूस को हमने कढ़ाई में ले लिया और पिसा हुआ मिश्री का जो मिश्रण है वो इसमें डाल दिया। ये हृदय के लिए भी हितकारी है और आपका आवाज़ बैठ गया है, गला छिल गया है, ऐसे में भी फायदेमंद है। जैसे मैंने कहा, ये शास्त्रीय वासा आंवले नहीं है, बिल्कुल घर का नुस्खा है। क्योंकि आप बार बार जूस नहीं निकाल सकते, ऐसे बना के फ़ायदा ले सकते हैं। कन्वीनियंट है तो जूस में हनी मिला के भी सुबह सुबह पिला सकते हैं। खांसी में काफ़ी फ़ायदा पहुँचेगा। बस हम इसे धीरे धीरे ऐसे पकाएंगे जब तक कि उसका पाक ना आ जाए, चाशनी बराबर ना आ जाए। कुछ पेपर के पीस रह गए थे, क्योंकि हमारी गलती थी, हमने छाना नहीं था तो हमने निकाल लिया। करीबन 4 से 5 मिनट के बाद ये स्टेज आ जाएगा। यही टाइम पे आप थोड़ा सा चेक कीजिए। देखिए ऐसे तार बन रहा है, माने कि चाशनी पक रही है। पर अभी भी ये कच्चा है, क्योंकि इसे रखने से इसमें फंगस आ जाएगी। थोड़ी देर के लिए हम गैस की फ्लेम को बंद करके इसे चलाते रहेंगे। बाद में इसे फिर से चेक करेंगे। ऐसे आपको बार बार इसे चेक करना है। मीनवाइल मैंने यहाँ पे सिनेमन पाउडर डाला है। आपके पास लॉन्ग पेपर नहीं है और सीतोपलादी चूर्ण है तो यही स्टेज पे डाल सकते हैं। कुछ भी नहीं है तो सिनेमन और कुछ लौंग के टुकड़े को पीस के इसे भी डाल सकते हैं। ये लीवर के लिए भी फ़ायदेमंद है, ब्लीडिंग डिसऑर्डर में काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसके अलावा जॉन्डिस में भी ये फ़ायदा करता है। जैसे कि अस्थमा है
क्रोनिक ब्रोंकाइटिस है, ऐसे लोगों को इसे बना के ज़रूर से यूज़ करना चाहिए। थोड़ी देर बंद करके हमने फिर से चेक किया, अभी वो कच्चा था, तो फिर से गैस की फ्लेम को शुरू करके 2 मिनट के लिए चला दिया। लास्ट में हम दिखाएंगे कि आप इसे कितनी मात्रा में लेंगे, कब लेंगे और चेक कैसे करेंगे कि ये अच्छे से बन चुका है। देखिए, ये धीरे धीरे अवलेख का शेप ले रहा है, माने कि चाटन जैसा घट्ट बन रहा है। ऐसे उठाने से अभी भी ये गिर रहा है, तो मतलब कि ये कच्चा है। आयुर्वेद में लिखा है, वासायां विद्यमानाशय आशायां जीवितस्य च रक्तपित्ति क्षयी काशी किमर्थम वसीदियेत। जब भी ये धरती पर वासा का पौधा है, तब तक रक्तपित्त, क्षय माने कि ट्यूबरक्यूलोसिस और कास माने कि खांसी वाले दर्दी की कभी भी मृत्यु नहीं हो सकती। उसके जीने की आशा हमेशा बनी रहती है। बस बार बार आपको गैस की फ्लेम बंद करना है और ऐसे चेक करना है। अभी भी ये हिल रहा है। फिर से गैस को शुरू करेंगे और 2-3 मिनट के लिए चलाएंगे। 2-3 मिनट के बाद देखिए, ये ऐसे उठ रहा है और हिलाने से ढल नहीं रहा है। ये बन चुका है। बस जब तक पैन गरम है, ऐसे 1-2 बार चलाएंगे और इसे बिल्कुल ही ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद भी एक प्रोसेस करनी है। अच्छा होता है कि आप बनने के बाद इसे एक कांच की बोतल या तो डिब्बी में भर के फ्रिज में रख ले, क्योंकि थोड़ा सा भी कसर रह गया है तो फ्रिज में रखने से ये बिगड़ेगा नहीं। देखिए, ठंडा होने के बाद ये ऐसे हो चुका है। अभी हम इसमें हनी मिलाएंगे, क्योंकि आयुर्वेद कहते हैं कि हनी को कभी भी गर्म नहीं करना चाहिए। ये इतना है, करीबन 30 से 40 ग्राम। इसमें हम 20 ml जितना हनी मिला रहे हैं। थोड़ा ज़्यादा भी हो गया तो कोई चिंता की बात नहीं है। हनी रुक्ष होता है, कफ और खांसी के लिए फ़ायदेमंद है। बहुत अच्छे से इसे मिला के मिक्स करेंगे और इसके बाद इसे स्टोर करेंगे। इसे लेने की प्रक्रिया ये है कि आयुर्वेद में इसे मुहुर माने कि बारंबार लेने को बोला है। जब भी किसी को बार बार वॉमिट होती है या तो बार बार खांसी आती है, तो ऐसे लोगों को जो दवाई है वो मुहुर माने कि बार बार लेनी होती है। मात्रा कितनी है देखिए, इतनी सी, बस इतनी सी लेके चाटने से आपको खांसी में काफ़ी फ़ायदा पहुँचेगा।